तो हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ पटना का। ये देखिए नज़ारा जो है फ्लाईओवर के बाद जो ये महावीर मंदिर है, उसके बाद आपका स्टेशन का कुछ इस तरह का व्यू है। देख सकते हैं आप लोग। ये आपका पटना जंक्शन है, टिकट काउंटर है। ये अंदर का नज़ारा है। देखिए बहुत ही प्यारा, और इसकी ग्राफिक डिज़ाइनिंग जो इस बार बना है बहुत ही अच्छा है, बहुत बढ़िया है। ये देखिए महावीर मंदिर, और ये बाहर रोड तरफ का नज़ारा है। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप महावीर मंदिर का नज़ारा। बहुत बढ़िया पेंटिंग किया गया।